हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। सो आज हमारे पास ये टॉय बाइक आ रखी है। तो इसमें आप देख सकते हैं एक छोटी सा कॉन्सेप्ट सी बाइक है। तो इसमें बैटरी भी इंस्टॉल हो रखी है। तो मैं आपको इसकी चाबी ऑन करके दिखाता हूँ। डिस्प्ले नहीं आ रही इसमें। तो वोल्ट मीटर से हम इसकी वोल्टेज चेक कर रहे हैं। तो आप वोल्ट मीटर देख सकते हैं कितना ही कम बता रहा है। तो इसका मतलब ये बैटरी पूरी डेड हो चुकी है। तो और कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें। तो इसकी बैटरी मिलना तो मुश्किल है, और मिलेगी भी तो एक्सपेंसिव मिलेगी। तो इसमें थोड़ा सा एक जुगाड़ करने लगे हैं। और एक्टिवा की हमारे पास बैटरी पड़ी है, एक यूज्ड है ये भी। तो ये वाली लगा के देखते हैं कि गाड़ी चल रही है कि नहीं। होप सो ये चलनी तो चाहिए इससे कुछ। तो गाइस देख सकते हैं ये हमारी एक्टिवा की बैटरी है, 4LV जिसे बोलते हैं। तो इसमें आप वोल्टेज देख सकते हैं कितनी आ रही है। और वो पुरानी वाली तो डिस्चार्ज भी बहुत ज़्यादा, और ये चार्ज नहीं पकड़ रही है। इसकी भी मैं आपको वोल्टेज दिखाता हूँ। तो ये अप्रोक्स ख़राब ही हो चुकी है पूरी। तो इसमें यहाँ पे 2 पॉइंट समथिंग आ रहा है, और यहाँ पे 12 पॉइंट समथिंग आ रहा है। तो देन हम चार्ज करने के बाद भी दिखेंगे कितना ये कर रहा है। अभी तो देख सकते हैं आप, यहाँ पे स्टेबल है पूरा 12 पॉइंट समथिंग तक। तो गाइस देख सकते हैं यहाँ पे हमने छोटी सी एक वायरिंग ली है, और ये भी बुलेट के फ्रंट ब्रेक की वायरिंग है। तो ये हमें थिम्बल चाहिए थे ऐसे। तो हमने इसमें नेगेटिव हमने ग्रीन रखी है और पॉजिटिव ब्लू। तो नेगेटिव को हम इधर लगा देते हैं, और नेगेटिव को भी टेप कर देंगे, और रेड को भी टेप कर देंगे। तो अभी जस्ट थोड़ा सा चेक कर लेते हैं, की तरफ चलते हैं। और यहाँ पे हमारा फॉरवर्ड और बैक और स्टॉप का इस टाइम स्टॉप पे है। तो हम फॉरवर्ड करते हैं, गाड़ी देखते हैं जाती है कि नहीं आगे। और बैक गाइस अब यहाँ पे टेप कर लेते हैं। हमारा मिशन हो गया सक्सेसफुल। गाइस हमने इसे टेप कर दिया, और मिशन हमारा हो गया सक्सेसफुल। तो इसको जल्दी से पैक करके बच्चे के हवाले कर देते हैं। अगर हमने ये यहाँ लगा दी तो ये ऐसे ऊपर नीचे हिलेगी। तो हम यहाँ पे मोटल की थोड़ी सी ब्रांडिंग कर लेते हैं। पैसे तो फिर भी नहीं मिलेंगे हमें। ये हमने इसे लगाया कि बैटरी ना हिले।
गई हमारी गाड़ी सेट। अब लगा देते इसकी। सो गाइस हमने इसे इंस्टॉल कर दिया है, तो अब इसकी ये देखते हैं कि ये कितना पावर ले रही है जब चलते वक्त। ऑब्वियस है पावर तो लेगी। तो ये अभी पावर ले रही है, जैसे डिस्प्ले ऑन हुई है। तो फॉरवर्ड में कितना ले रही है, थोड़ी सी टिल्ट कर लेते हैं गाड़ी को। ठीक है, हमारी बैटरी 10 से नीचे नहीं जा रही, तो 11 तक रह रही है, तो इतना चलेगा। और इसको ऑफ़ करके चार्जिंग भी देख लेते हैं। अभी आप देख सकते हैं कितनी स्टेबल है। तो यहाँ पे हम इसको चार्ज लगा लेते हैं। गाइस अब इसे हम यहाँ पे लगाते हैं, तो देख सकते हैं हम यहाँ पे ग्रीन लाइट आ चुकी है और ये हमारी स्टेबल है पूरी की पूरी। मल्टीमीटर हमें स्टेबल बता रहा है बैटरी की रीडिंग। तो हम इसे इनपुट करते हैं यहाँ पे, तो आप यहाँ देख सकते हैं फ्लक्चुएट होनी चालू हो चुकी है। इसका मतलब बैटरी हमारी चार्ज भी हो रही है और गाड़ी पूरी सेट भी हो चुकी है। और जल्दी से अभी इसे पैक करके बच्चों के हवाले कर देते हैं। मज़ा आया? ओ मज़ा आया? कितना? बहुत ज़्यादा।